अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान पोल्ट्री फार्मिंग सीरीज़ की वीडियो थर्ड आप देख रहे हैं कि इस टाइम चूज़े काफ़ी बड़े हो गए हैं। आज तीसरा दिन है इन चूज़ों का और आप सब ये देख सकते हैं इनका साइज़ काफ़ी बड़ा हो गया है। ये वेट भी काफ़ी इंक्रीज़ कर चुके हैं। लाइटें जल रही हैं ब्रूडिंग के लिए। टेम्परेचर भी आप देख सकते हैं, इसका इस टाइम टेम्परेचर 28 है, 28.5 है, क्योंकि दिन का टाइम है इसलिए थोड़ा टेम्परेचर कम रखा हुआ है, क्योंकि धूप निकल आती है अचानक टेम्परेचर ऊपर नीचे हो जाता है। कुछ दोस्तों ने मुझे मैसेज किया है कि हमें इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे कि ब्रूडिंग के स्टार्ट में फर्स्ट 2-3 डेज़ में कि चूज़े की बैक साइड से ब्लड निकल रहा है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि जो पीछे से बैक से जो ब्लड निकलता है वो प्रॉब्लम टेम्परेचर की वजह से होती है। जब आपके फार्म में टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो उसकी बैक से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। और कुछ दोस्तों ने यह भी मेरे से पूछा कि इसकी कुछ चूज़े बंद हैं कि वो बीट नहीं कर रहे। तो दोस्तों वो इसलिए प्रॉब्लम होती है क्योंकि जब चूज़ा अंडे से निकलता है तो उसके पेट के अंदर जर्दी होती है और वो अच्छी तरह से वो अब्ज़ॉर्ब नहीं होती। अब्ज़ॉर्ब मतलब कुछ तो हैचरी की प्रॉब्लम्स होती हैं और कुछ खुद आप ज़्यादा जल्दी इसको खुराक दे देते हैं और पानी दे देते हैं जिससे वो अब्ज़ॉर्ब नहीं होती। तो उसका सलूशन है कि आप 4th डे पर 1000 बर्ड 1 kg शुगर पानी में मिला के दें और साथ सिट्रॉल का एक सिरप टाइप चीज़ है वो आपने 1 मिलीलीटर 1 लीटर पानी में देनी है। आप देंगे इंशाल्लाह फ्लशिंग हो जाएगी। इसको फ्लशिंग कहते हैं। इस फ्लशिंग से चूज़े का पेट साफ़ हो जाएगा, वो जो जर्दी है वो अब्ज़ॉर्ब वगैरह हो जाएगी, वो उसका प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। और अगर बैक से उसके ब्लड निकलता है तो वो उन चूज़ों को साइड पे कर दे, क्योंकि उनको खून की आदत पड़ गई होती है। उनको कुछ दिन अलग रखें बाकी चीज़ों से, और जो जिसको प्रॉब्लम हो उसको भी अलग रखें। और दोस्तों अपने टेम्परेचर दिन टाइम 28-30 के दरमियान रखना और रात टाइम भी 30-32 के दरमियान में रखना है। ना आपने टेम्परेचर ज़्यादा होने देना है, ना टेम्परेचर कम होने देना है। अगर आप टेम्परेचर ज़्यादा कर देंगे तो हीट स्ट्रोक की भी प्रॉब्लम बन सकती है। आप ये देख सकते हैं चूज़े अलग-अलग बैठे हुए हैं। इस टाइम टेम्परेचर बिल्कुल ठीक है, खा रहे हैं, पी रहे हैं, कोई इनको प्रॉब्लम नहीं है। आपको मैं इनकी फ़ीड दिखा दूँ। ये 14 नंबर फ़ीड है। आप ये देख सकते हैं बहुत बारीक फ़ीड होती है 14 नंबर फ़ीड। ये जो चूज़े खा रहे हैं आप ये देख सकते हैं साइडों पे ये फुल पैक एक लाइट लगी हुई है बड़ी, जो सारे पूरे को रोशन कर रही है। उसके बाद छोटी छोटी ब्रूडिंग लाइट्स लगाई हुई हैं। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि मैंने डिजिटल टेम्परेचर मीटर लगा दिया है, क्योंकि बाकियों में कुछ प्रॉब्लम होती थी वो भी लगा हुआ है, लेकिन ये भी साथ लगा दिया कि चलो इससे एक्यूरेट हमें पता लगता रहता है, बाहर खड़े ही हम देख सकते हैं। बटियाँ भी जा रही हैं। दिन टाइम हम बटियाँ थोड़ी स्लो कर देते हैं, क्योंकि दिन टाइम वैसे बाहर से धूप की वजह से भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हम बटियाँ बंद भी कर देते हैं और कम भी कर देते हैं। दोस्तों अगर आपको किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन या कोई आपको प्रॉब्लम हो, उसके हेल्प चाहिए, तो आप कमेंट में नीचे मेरे से या मैं पूछ सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि इसको क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। तो अब 4 डे इनका आज 3rd डे है और कल इनको फ्लैशिंग दी जाएगी। पानी में चीनी और साथ सिट्रॉल का दिया जाएगा, उससे इनकी फ्लैशिंग हो जाएगी। आज 3rd डे, आज रात इसका 3rd डे कंप्लीट हो जाएगा और कल 4th डे स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों आप आज की वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें जो कि पोल्ट्री फार्मिंग का काम कर रहे हैं, ताकि उनको भी इसमें हेल्प मिले, हम एक दूसरे के साथ मिलकर ये काम कर सकें। अल्लाह हाफिज़।